Come on. Yeah. So we have, I can see plenty of students. Hi, Prabhat. Yes, Mangesh, Mohit, Rahul. Hi, good evening, guys. Come on. And all others, quickly hit the chat box with a thumbs up. In fact, you can also mention hashtag Shah10. How are you all, guys? Okay. Hi, Sumit. Good to see all of you. So, yes, guys, this is our, third session of logical reasoning. In fact, part two of coding, decoding and puzzles that we have started. So I'm sure all of you are excited to have this session. Yes. So once again, just to mention, this session is more important from other exams perspective rather than CAT. So as you know that as part of this CAT series that we have started, we are not only preparing for CAT, but we are also preparing for other exams like SNAP, CET, CMAT, NMAT and all. Right. So these sessions are also equally interesting, important and interesting as well. Yes. So we have Srirang, Sumit, and Aditya, Neetu, Siddharth. Okay. Jitin, Anshu, Isha, Aditi. Good evening, guys. Good to see all of you. It's always fun to get connected. Right. Chalo. So let's get going, guys. Here is a puzzle for you. Hi, Samiksha, Mangesh. Good evening, guys. Here is a puzzle for you. Come on, give a thought. Anish, hi. Sanjay Singh, good evening, buddy. You know, matlab, it should be like this 50 minutes should be like, we should not realize when this 50 minutes have passed on. So whenever I design the content for the session, I just keep all of you in mind ki yes, matlab maza bhi aana chahiye, learning bhi honi chahiye, hai na dosto. Hi Pranjali, hi Diksha, Lalit, good evening guys. Come on, chalo, aaj main aapko thode se tricky sawal puchne wala hun dosto. Okay, I'm going to ask you some tricky question. This is easier one among all the given questions. This is easier one, by the way. Hi Nisha, long time, huh? Hi Swara, Lalit, great. Diksha, everyone, please give a try and tell me there are three closed cartons in a room. Okay, जिसमें से किसी एक में कैश भरा हुआ है, बहुत सारा कैश. ओके, वन ऑफ द कार्टन कंटेन्स कैश एंड देयर इज अ प्रिंटेड मैसेज दैट इज डिस्प्लेड आउटसाइड ईच कार्टन. ओनली वन मैसेज इज ट्रू एंड द अदर टू मैसेजेस आर फॉल्स. ओके, द अदर टू मैसेजेस आर फॉल्स. ओके, so guys, in which acha ha Nisha, you had exams, is it? Okay, fine. So guys, kaun se carton mein paise hai? Chalo, come on, baat paison ki hai. In fact I can see all the three answers. 1 2 3, come on guys, koi to surety to lao, matlab kuch to majority honi chahiye ki zyada the students keh rahe 3. ओके निशांत, अर्पण कैसे हो मेरे दोस्त? ओके, सो गाइज, इफ यू कैन जस्ट राइट इन ब्रीफ व्हाई आर यू सेइंग 1 or 2 or 3, वॉट एवर आंसर यू आर गिविंग, गाइज कैन यू जस्ट मेंशन द लॉजिक फॉर दैट. Okay, so Lalit is saying D, can't say. So if there are two possibilities, you will tick mark answer D. Okay, right, guys, can you hear something in my background or it's all completely silent? Because mere piche kahin pe dur, you know, ek puja chal rahi hai aur bade zoro shoro se wo band baje baj rahe hai. Okay, right,
फाइन गाइस कम ऑन, चलो आप सब लोग थोड़ा सा अपना लॉजिक शेयर करोगे कि क्यों आप वो पर्टिकुलर, हाँ फेंट साउंड यू कैन हियर दैट, ठीक है चलो। तो आज तो हमारे साथ भगवान के आशीर्वाद भी है बाय द वे। ओके सो तन्मय इज सेइंग वन बिकॉज स्टेटमेंट वन इज फॉल्स एंड टू इज ट्रू, थ्री इज फॉल्स। गाइज देखो तन्मय ने क्या कहा, कैश इज ओवर हियर, सपोज कैश हम इसमें ले लेते हैं तो इसके हिसाब से ये स्टेटमेंट फॉल्स हो गया, ये ट्रू हो गया और ये फॉल्स हो गया। डू यू अग्री विद दिस? हाँ अर्पण तुम्हारा कैट हो गया है इसलिए तुम अब वही सुनना चाहोगे, जिनका नहीं हुआ है यहाँ पे ज्यादातर 21 के लिए है उनको मुझे सुनने दो, ठीक है तुम बाद में भगवान की प्रार्थना कर लेना। बट कमिंग बैक टू दिस वन, ओ ओ गाइज कहाँ पे है द, आप द को इतना सीरियसली मत लेना, हाँ वो आर्टिकल को इतना सीरियसली मत लेना दोस्तों। No cash in the first two boxes as the statement mentioned the on the printed box. On the printed box, there is a printed box. No, I'm not getting your point, Abhishek Pandya. आप बहुत ज़्यादा डिटेल में चले गए हो, आप इंग्लिश को ले आए हो शायद। गाइज प्लीज यू नो इंग्लिश इतना ज़्यादा इसमें मत यूज करना अभी के लिए, मतलब उस पर ध्यान मत देना। थर्ड स्टेटमेंट इज सेइंग कैश इज इन द सेकेंड बॉक्स सो फॉल्स। तो अभिषेक आपके हिसाब से आंसर क्या बताया आपने, प्लीज मैंशन योर आंसर ऑल्सो गाइज, प्लीज मैंशन योर आंसर एज वेल, आई डिंट सी योर आंसर अभिषेक। बट देखो जो तन्मय ने बताया है उसके हिसाब से कैश किस में होना चाहिए, फर्स्ट में होना चाहिए, तो उसके हिसाब से देखो ये दो गलत हो गए और ये सही हो गया, तो हमें वही बताया है ना कि यू नो ओनली वन मैसेज इज ट्रू एंड द अदर टू आर फॉल्स, तो अकॉर्डिंग टू दैट फर्स्ट बॉक्स में कैश हो रहा है। डू यू ऑल अग्री विद दिस गाइस, शो मी अ थम्स अप। अरे ईशा पहले MBA तो कर लो ठीक है फिर हम देखेंगे। और मैं अकेला क्यों, ये जितने भी 40 लोग हैं सबको इनविटेशन भेजना, टेलीग्राम ग्रुप पे ही मैं तो कहता हूँ रख देना, धूमधाम से करते हैं अपने शादी ठीक है ओके। हाँ ओके सो गाइज देखो प्लीज अंडरस्टैंड दिस पजल, तीन बॉक्सेस है, हर एक बॉक्स पे एक एक मैसेज है जिसमें से कोई एक मैसेज सही है दो गलत है, तो जैसे अगर मैं ऐसा ले लेता हूं कि बॉक्स वन का मैसेज गलत है थ्री का गलत है एंड सेकंड का ट्रू है, तो अकॉर्डिंग टू दैट कैश विल बी इन बॉक्स वन। नाउ लेट्स सी वेदर देयर इज एनी पॉसिबिलिटी और नॉट, लेट्स सी वेदर देयर इज एनी अदर पॉसिबिलिटी। दोस्तों अगर मैं ऐसा मान लेता हूं, ध्यान से सुनो, अगर मैं ऐसा मान लेता हूं कैश इज हियर, तो कहने से ये स्टेटमेंट सही हो गया, ये गलत हो गया और ये भी सही हो गया, दो स्टेटमेंट सही हो गए, तो दैट्स व्हाई कैश कांट बी हियर, क्योंकि एक ही स्टेटमेंट सही होना चाहिए। डू यू ऑल अग्री विद दिस एवरीवन? ठीक है सेम वे अगर आप सपोज कैश यहां पे ले लेते हो, ये बॉक्स में है ऐसा मान लेते हो, तो ये स्टेटमेंट गलत हो गया, ये सही हो गया, ये सही हो गया, तो फिर से दो सही हो गए, तो इससे आपको पता चलेगा कि कैश हैज टू बी इन द फर्स्ट बॉक्स। कैश अगर यहां लेते हैं तो ये भी गलत हुआ, ये सही हुआ और ये गलत हो गया, करेक्ट? एंड दैट्स व्हाई कैश इज इन द फर्स्ट बॉक्स। आई एम श्योर ऑल ऑफ यू वुड हैव अंडरस्टूड गाइस, कम ऑन जल्दी से सब लोग पहले तो लाइक बटन दबाओ, ठीक है फिर हम थोड़ी ईशा की शादी की बात भी कर लेते हैं, राइट? ओके एवरीवन, और ये क्वेश्चन भी सबको समझ में आ गया होगा, यस? ओके चलो फाइन गाइस, वन मोर क्वेश्चन, कम ऑन देयर इज वन मोर क्वेश्चन, आई जस्ट वांट टू शो यू कि कैसे कैसे क्वेश्चन दूसरे एग्जाम्स में आते हैं, एंड दिस इज द एग्जैक्ट रीजन दैट आई ऑलवेज सजेस्ट टू ऑल द स्टूडेंट्स कि आप एक एक मॉक टेस्ट लिख लिया करो, पास्ट ईयर का अगर पेपर लिखा लिखोगे तो बेस्ट है। जैसे हर एक एग्जाम जो आप टारगेट कर रहे हो उसका 2019 का या 2020 जो भी अवेलेबल है उसका एक पेपर लिख लो तो आपको समझ में आ जाएगा, है ना? राइट चलो अब लोग अभी सब लोग यहां पे आ जाओ, पहले पेंडुलम को हम घुमा लेते हैं। कम ऑन गाइज लुक एट दिस क्वेश्चन, विच ऑफ द बिलो पेंडुलम विल मूव द स्लोएस्ट इफ ईच वन ऑफ देम इज डिस्प्लेस्ड By an angle of 60 degree from the center. अगर 60 degree के angle से इस pendulum को यहां से छोड़ा तो कौन सा एकदम slow move करेगा slow motion में, ऐसे ऐसे, ठीक है? हाँ देखो feel हो रहा है, right?
Okay, so Sumit is saying C. Most of the others are saying B. क्या आएगा बाकी सब लोग? गाइज अभी इतना पेंडुलम घुमाने में भी आप इतना सोचोगे? एक आंसर तो डालो यार, भले गलत हो जाए वो चलेगा, आप आंसर तो डालो। श्रीरंग इज सेइंग बी, ललित इज सेइंग बी, करेक्ट गाइज। थोड़ा सा फिजिक्स यहां पे लगाना पड़ेगा। द लॉन्गर द लेंथ ऑफ द स्ट्रिंग द स्लोअर विल बी द मोशन, द लॉन्गर विल बी द पाथ एंड द स्लोअर विल बी द मोशन। जितना आप ये छोटा रखोगे उतना फटाफट टिक टॉक करेगा, बट जितना लंबा रखा है ना उतना बड़ा स्विंग लेगा और धीरे धीरे मूव करेगा। डू यू अंडरस्टैंड गाइज? हाँ, सो आंसर इज ऑप्शन बी एवरीवन, क्योंकि सबसे लंबा स्ट्रिंग इसका है। अभी क्लियर गाइज? तो एवरी ईयर, ऑलमोस्ट एवरी ईयर स्नैप के अंदर ऐसे एक दो क्वेश्चन आ जाते हैं जो कुछ अलग ही लेके आ जाते हैं। आई विल शो यू फ्यू मोर क्वेश्चंस इन द कमिंग सेशन, ठीक है? मैंने पूरा एक लिस्ट बनाया हुआ है उसके कुछ 15-17 क्वेश्चन का, जो बिल्कुल आउट ऑफ द बॉक्स क्वेश्चन होते हैं, उसके लिए कोई कैट की प्रिपरेशन काम में नहीं आ सकती, ठीक है ना? और उसमें एसएच आपको बहुत ज्यादा फिजिक्स भी नहीं लगाना है, मतलब ये थोड़ा सा सारे ऑब्जर्वेशन बेस्ड क्वेश्चन होते हैं। डू यू अग्री विद दिस? हाँ एग्जैक्टली। चलो सो गाइज लेट्स बिगिन विद अवर सेशन ऑन दिस चैनल अनअकैडमी कैट। ओके, मेक श्योर ऑल ऑफ यू हैव सब्सक्राइब टू दिस, बट लुक एट माई प्रोफाइल इन केस इफ यू आर न्यू टू माई क्लास। सो गाइज माई नेम इज रोनक शाह एंड दिस इज अ बिट अबाउट माई सेल्फ। क्विकली टेक अ ग्लांस एट माई प्रोफाइल एंड येस वंस अगेन मेक श्योर ऑल ऑफ यू हैव सब्सक्राइब टू दिस चैनल। दिस इज वन ऑफ द बेस्ट चैनल इन द कंट्री फॉर योर कैट प्रिपरेशन, ठीक है? आस्क ऑल योर फ्रेंड्स। ओके एंड यू कैन ऑल्सो बी पार्ट ऑफ माई टेलीग्राम ग्रुप, तो ग्रुप का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, जल्दी से ज्वाइन कर लेना। चलो एक और क्वेश्चन ले लेते हैं। हाँ यस, हाँ बुद्धा ग्रेट, प्लीज ट्राई फॉर दिस क्वेश्चन एवरीवन। करेक्ट एवरीवन। चलो ये पजल कौन क्रैक करेगा, ठीक है? ये कौन क्रैक करेगा? आई एम वेटिंग, दिस इज अ नाइस वन गाइस। एक्चुअल एग्जाम में जब ऐसे क्वेश्चन आते हैं ना, तो दिल पे मत लेना ना कि अरे मुझसे ये क्वेश्चन सॉल्व नहीं होता है, ऐसा मत कर लेना, ठीक है? क्वेश्चन को रिस्पेक्ट करके आगे जाने देना अगर नहीं हो रहा है तो। अब 40 सेकंड्स तक सोच सकते हो, उससे ज्यादा मत लगा देना, क्योंकि स्नैप एग्जाम्स, स्नैप और ऐसे एग्जाम्स में यही प्रॉब्लम होता है। आप एक क्वेश्चन में टेम्प्ट हो जाते हो, अटक जाते हो एंड यू नेवर रियलाइज कब आपने 2-3 मिनट स्पेंड कर दिए। दैट एक्चुअली रिड्यूस योर स्कोर। है ना? कम ऑन गाइस, प्लीज क्विकली टेल मी व्हाट विल बी द आंसर। स्मृति सेइंग बी, ओके यू श्योर? अर्पण इज सेइंग 1.5 सी। देखो वी हैव ऑल द आंसर, वी हैव ए, वी हैव बी, वी हैव सी। कोई और डी कहना चाहता है? चलो कम ऑन गाइज, लॉजिक मेंशन करो, लॉजिक मेंशन करो, क्यों आप ए कह रहे हो या क्यों आप बी कह रहे हो या सी कह रहे हो, व्हाट इज द रीजन? जल्दी से एवरीवन, हाँ अच्छा अर्पण, यस सो गाइज अर्पण वॉज करेक्ट। और क्या था सर? सी सिर्फ मेरा है याद रखना, मैंने याद रख लिया अर्पण। बोले तुम्हारी तो हर एक कही हुई बात मुझे याद रहती है अर्पण, मुझे नहीं सब लोगों को याद रहती है। नंबर ऑफ वोवेल्स, एम गोयल इज आस्किंग मी, अच्छा वेरी इंटरेस्टिंग क्वेश्चन, एम गोयल इज आस्किंग मी कि सर यू क्रैक कैट सो वाई आर यू नॉट वर्किंग इन अ कंपनी। एम गोयल, सो आई वर्क विथ डिफरेंट कंपनीज फॉर 5 ईयर्स,
But ultimately in life, we go for passion, and sometimes we realize that thing slightly late. ठीक है, तो किसी को यू नो फार्मिंग करना अच्छा लगता है, किसी को पढ़ाना अच्छा लगता है, किसी को कुछ और अच्छा लगता है. सो यू गो फॉर दैट. सो आई लाइक टीचिंग, आई लाइक इंटरेक्टिंग विथ यू एंड द अदर स्टूडेंट्स, सो आई एम हियर, राइट. You get money in all the field, guys. Nowadays, so the world is full of opportunities if you have right skill set. और मुझे ऐसा लगा कि मुझे यहाँ पे ज़्यादा मज़ा आता है. Siddharth, this question is very common. So I get this question. ठीक है, I get this question. कि सर आपने तो CAT crack किया होगा, आपका तो इतना अच्छा maths है, तो आप क्यों IIM से, आपने IIM से किया तो फिर कहाँ पे गए, क्यों कॉर्पोरेट में नहीं हो, राइट. सो दैट्स परफेक्टली फाइन गाइस, नथिंग रॉन्ग इन दैट. अच्छा, बाय द वे आई विल टेल यू समथिंग. सो यू नो लेट मी टेल यू वन थिंग, सिंस यू हैव आस्क्ड दिस क्वेश्चन, बट बिफोर दैट द आंसर इज व्हाट अर्पण मेंशन गाइस, द आंसर इज ऑप्शन सी. एवरीवन, द आंसर इज ऑप्शन सी, बिकॉज इट्स नंबर ऑफ वोवेल इन द फर्स्ट वर्ड, नंबर ऑफ वोवेल in the first word divide by number of vowel in the second word. ठीक है, number of vowel in the second word. तो पुणे में vowel कितने है, दो है. पुणे में vowel कितने है, दो. और गोवा में vowel दो है, तो 2/2 क्या आएगा, 1 आएगा. सो दैट्स वाई दर इज 1 ओवर हियर. चेन्नई में कितने vowel है, 1, 2 and 3. एंड गोवा में कितने vowel है, दो. तो 3/2, 1.5. ट्रस्ट मी, ये क्वेश्चन जब आया था ना दोस्तों, ये क्वेश्चन जब पूछा गया था, पता है लोग क्या सोचने लगे, उनको लगा कि यहाँ पे दो सिटी के बीच का कोई डिस्टेंस होगा और उसके लिए एक स्केल तैयार किया है. एंड मैनी पीपल स्टार्टेड थिंकिंग इन दैट डिरेक्शन, दे फेल्ट के दिस मस्ट बी अ जीके क्वेश्चन, के गोवा से चेन्नई कितना दूर है. एंड दे स्टार्टेड थिंकिंग अबाउट पॉपुलेशन, के पॉपुलेशन ऑफ वन सिटी डिवाइड बाई पॉपुलेशन ऑफ अनदर सिटी. So guys, please be careful. I mean, you can think in any direction, right? And that's the problem with such question. It can trap you. Okay, so answer is this. ठीक है? आप ऐसे कितने लोगों ने सोचा, सच्ची बताओ कि इसमें सिटी के बीच का डिस्टेंस होगा, किलोमीटर में सोचने लगे या सिटी का पॉपुलेशन के बारे में सोचा, सच्ची बताओ. जस्ट रेज योर हैंड इफ यू वर ऑल्सो थिंकिंग लाइक दैट, लाइक फ्यू अदर स्टूडेंट्स हु थॉट व्हेन दिस क्वेश्चन वॉज आस्क्ड. क्योंकि स्टूडेंट जैसे ही बाहर आए ना, तो वो एक दूसरे से पूछ रहे थे. अच्छा, संजय सिंह इज सेइंग यस. अभिषेक तिवारी हाय. सुमित ने कहा मैंने, ओके. आदित्य ऑल्सो थॉट इन दैट डिरेक्शन. समीक्षा ऑल्सो, ओ गुड. So guys, nothing new, because when this question came in the exam, you know, I was surprised कि students ऐसा भी सोच सकते हैं. But mostly guys, ऐसा नहीं होगा, याद रखना, ऐसा नहीं होगा. क्योंकि you know, ये बहुत ही contextual हो गया. दो सिटी के बीच का distance कहीं पर भी exactly defined नहीं है. जो आप road पर distance देखते हो ना from one city to another, तो वो actually वो कहीं जगह पर bus stop तक का होता है, कहीं जगह पर railway station तक का होता है. It varies from city to city. Okay, so they don't ask you such question, it's debatable. Anyways, chalo, let's go on guys. So aap definitely meri plus batch bhi join kar sakte ho, aap agar isi tarah mere sath learn karna chahte ho. Dekho, YouTube aur special class pe hum log sessions kyu conduct karte hai. So these are mostly, the objective was to give you the trial classes. आप हमारे सेशंस एक्सपीरियंस करो, आप एक नहीं, दो नहीं, 10 फैकल्टी के सेशन एक्सपीरियंस करो, एंड देन यू कैन कम टू द प्लस क्लास एंड यू कैन हैव रेगुलर प्रिपरेशन. सो दैट वाज द ऑब्जेक्टिव. सो आप डेफिनेटली प्लस क्लास के लिए जा सकते हो. जो चीज यूट्यूब में आप बीट्स एंड पीसीस में पढ़ोगे, वो प्लस क्लास में आप एक स्ट्रक्चर में पढ़ोगे. आई एम श्योर देर आर मेनी स्टूडेंट्स हु आर देयर, यू नो, हु हैव टेकन प्लस. गाइस, डू यू अग्री विथ मी? बिकॉज आप में से कम मैं 10 लोगों को जानता हूं जो मेरा रात को 9:30 का प्लस अटेंड करते हैं. 9:30 वाला मेरा प्लस बैच है. यस, डू यू अग्री विद मी गाइस? शो मी अ थम्स अप इफ यू अग्री विद दिस, द काइंड ऑफ प्रिपरेशन दैट वी हैव इन प्लस. यस, कम ऑन, थोड़े और स्टूडेंट्स हैं, जल्दी से दिखाओ, थम्स अप दिखाओ. ओके, या सो कम एंड ज्वाइन मी फॉर प्लस गाइस. हियर आर डिफरेंट प्लान्स. So you can definitely go for 24 months plan, okay? And you can apply my code SHA10 so that you get additional guidance from me. So please go for that. Okay.
हाँ, सो बुद्धा नाग इज आस्किंग सर, अमित मौर्या में भी, अमित मौर्या मेन वर्सेस बीसीए किया हुआ हूँ, आई एम ऑल्सो कन्फ्यूज एमसीए और एमबीए। ठीक है अमित, विल डिस्कस अबाउट दैट, विल डिस्कस अबाउट दैट। ओके, दैट इज वन नाइस कोर्स इन सिम्बायसिस विच इज सिमिलर टू, इट्स अ मिक्सचर ऑफ एमसीए एंड एमबीए, तो आप उसके लिए जा सकते हो। राइट, ओके, चलो। सो गाइज, हमने लास्ट क्लास में क्या डिस्कस किया था, हमने कोडिंग डिकोडिंग डिस्कस कर लिया था, तो ये वाले क्वेश्चन पे हम रुके थे। कैन यू गेट मी दी आंसर फॉर दिस? यस अनवित, ओके। हाँ, इजॉटी हमने कल लिया था, वो सारे हमने कल क्वेश्चन प्रैक्टिस किए थे। जिन लोगों ने कल का सेशन मिस किया था गाइज, द वीडियो इज अवेलेबल इन द प्लेलिस्ट। ठीक है, वीडियो प्लेलिस्ट में अवेलेबल है, तो इसका क्या आंसर आएगा जल्दी से बताओ मुझे। इफ पावर इज कोडेड एज 154, व्हाट इज द कोड फॉर ह्यूमन? सो गाइज, जब ऐसे क्वेश्चन आते हैं ना, तो यहां पे देखो, पावर इज अ फाइव लेटर वर्ड, जबकि 154 इज अ थ्री डिजिट नंबर, तो चांस ऑफ वेरी हाई कि उन्होंने अल्फाबेटिक पोजीशन को ऐड किया होगा, सब्ट्रैक्ट किया होगा, मल्टीप्लाई किया होगा, है ना। तो हम वही चीज करते हैं कि अगर पावर में लेटर्स का अल्फाबेटिक पोजीशन देखते हैं, तो पी इज 16th लेटर, ओ इज 15th लेटर, डब्ल्यू इज 23 लेटर, ई इज 5 लेटर एंड आर इज 18 लेटर। तो ये लेटर का समेशन करो कितना आ रहा है, इट विल कम आउट टू बी 77। उसका डबल करेंगे तो हमें मिल रहा है 154। तो एग्जैक्टली सेम वे ह्यूमन में अगर आप लेटर का पोजीशन का समेशन करोगे, एच इज 8, यू इज 21, एम इज 13, ए ऑफ कोर्स 1 एंड एन इज 14, ये समेशन कितना आएगा? देखो, व्हाट इज दिस समेशन गाइस, इट इज 57। तो उसका भी डबल कर दो कितना आएगा, 114। या देर इज अ कॉलेज इन सिम्बायसिस कॉल्ड SICSR करके कॉलेज है सिम्बायसिस का। ठीक है, तो उसमें आप एमसीए के लिए भी जा सकते हो, या फिर उसमें एमबीए इन आईटी करके है, या कंप्यूटर साइंस है एमबीए। इज वन कोर्स विच इज वेरी क्लोज टू एमसीए, रेगुलर एमसीए भी है और एमबीए आईटी भी है, और दोनों के लिए सेम एंट्रेंस एग्जाम है, स्नैप। ठीक है, इज इट क्लियर? सो प्लीज सर्च फॉर दिस कॉलेज SICSR और आपको पता चल जाएगा। यस, चलो लेट्स गो टू नेक्स्ट वन गाइस, प्लीज ट्राई फॉर दिस। व्हाट इज द आंसर, व्हाट इज द कोड फॉर दिस? कम ऑन एवरीवन। यस गाइज, आंसर इज 104, एब्सोल्युटली करेक्ट। क्यू 10 स्क्वायर माइनस 3 स्क्वायर इज 91, 20 स्क्वायर माइनस 2 स्क्वायर करो तो 396 आएगा, तो सेम वे 15 स्क्वायर माइनस 11 स्क्वायर। सी, कोडिंग लैंग्वेज यूज करिए तो आपको ऐसा तो 10 इंटू 3 30 तो दे नहीं देंगे, नहीं तो फिर क्वेश्चन क्या बना। सो दे हैव डन इट इन अ डिफरेंट वे, 10 इंटू 3 हैज टू बी डिकोडेड एज 10 स्क्वायर माइनस 3 स्क्वायर, तो ये आ जाएगा 104। इज इट क्लियर एवरीवन? चलो वन मोर क्वेश्चन, वन मोर क्वेश्चन। या व्हाट इज द आंसर फॉर दिस, व्हाट इज द कोड फॉर 4? कम ऑन गाइज एवरीवन, वेरी नाइस क्वेश्चन। अभी से शायद एक आध दो लोगों ने ये क्वेश्चन सॉल्व किया होगा, अगेन सुमित इज वन ऑफ देम, आई नो। सो बाकी के एवरीवन प्लीज ट्राई फॉर दिस, इट्स अ नाइस पजल। सिद्धार्थ इज सेइंग 4, तन्मय इज सेइंग 4, प्राची
प्राची, मैंने कल भी बताया था कि बीआईटी मेश्रा का टारगेट क्यों रख रहे हो, मतलब वो बेस्ट कॉलेज नहीं है एमबीए का। मैं आपको एक और एग्जांपल देता हूं दोस्तों, ठीक है। आंसर इज डेफिनेटली 4, FOUR। क्यों? सुनो, 6 इज अ 3 लेटर वर्ड। देखो 6 हैज अ 3 लेटर्स इन दैट, इसलिए कोड हो गया 3। 12 इज अ 6 लेटर वर्ड। नंबर ऑफ लेटर्स कितने हैं 12 में, इस वर्ड में कितने लेटर्स है? 6 लेटर्स है। 18 काउंट करो कितने लेटर्स है इसमें, 8 लेटर्स है, 8 लेटर्स। तो कोड हो गया 8। तो 4 में कितने लेटर्स है, 4 लेटर है, तो कोड विल बी 4, राइट। सम ऑफ ऑल अल्फाबेट्स नहीं कहेंगे, नंबर ऑफ लेटर्स कहेंगे। अच्छा गाइस, वन क्वेश्चन, एवरीवन कैन यू प्लीज टेल मी व्हाट इज द डिफरेंस बिटवीन, व्हाट इज द डिफरेंस बिटवीन लेटर एन अल्फाबेट। एवरीवन, लेटर और अल्फाबेट में डिफरेंस क्या होता है? कम ऑन गाइस। समीक्षा पीआईबीएम पुणे का? नो समीक्षा, नॉट वन ऑफ द गुड कॉलेजेस। इज इट क्लियर समीक्षा? ठीक है। सो ऐसे बहुत सारे ऑर्डिनरी कॉलेज हैं। हाँ, एवरीवन नाउ प्लीज टेल मी द डिफरेंस बिटवीन दिस टू, व्हाट इज द डिफरेंस बिटवीन लेटर एंड अल्फाबेट? यू शुड बी क्लियर अबाउट दिस। विजय सिंह, अल्फाबेट मींस ऑल 26 लेटर, लेटर इज अ सिंबल व्हाइल अल्फाबेट इज फिक्स्ड, लेटर इज अ सिंबल। अब ये क्या डेफिनेशन हुआ, लेटर इज अ सिंबल व्हाइल अल्फाबेट इज फिक्स्ड, मतलब ए है, मैं इसको क्या कहूंगा, इसको लेटर कहूंगा या अल्फाबेट कहूंगा? करेक्ट। ओके गाइस, 26 लेटर्स को बना के अल्फाबेट बनता है। अल्फाबेट इज अ सेट ऑफ 26 लेटर्स, याद रखना, अल्फाबेट इज अ सेट ऑफ 26 लेटर। जैसे इंग्लिश अल्फाबेट होता है, वैसे चाइनीज अल्फाबेट होता है, हिंदी अल्फाबेट होता है। हर एक के अंदर नंबर ऑफ लेटर्स अलग अलग हो जाते हैं, नंबर ऑफ एलिमेंट्स अलग अलग हो जाते हैं। भाई लेटर मीन्स दिस इंडिविजुअल लेटर, तो ए इज अ लेटर बट ए टू जेड दैट कंप्लीट सेट इज कॉल्ड अल्फाबेट, याद रखना, ठीक है? चलो फाइन। सो गाइज, वंस अगेन जस्ट फॉर इन्फॉर्मेशन, अनअकेडमी कॉम्बैट कॉम्बैट इज ऑन 24 जनवरी, ठीक है। प्राइजेस थोड़े कम कर दिए अभी, पर फिर भी 1000 के प्राइजेस है और बहुत सारे प्राइजेस है, तो प्लीज गो फॉर दैट अनअकेडमी कॉम्बैट, फाइट करो एवरीवन। संडे को आप सब लोग फाइट करोगे एंड आई वांट टू सी एटलीस्ट 5 ऑफ यू इन टॉप टॉप 50, ठीक है। अच्छे से प्रिपरेशन करना अभी, क्लियर एवरीवन? शो मी थम्स अप क्विकली, और जिसने भी अभी तक लाइक बटन दबाया नहीं है पहले जल्दी से लाइक बटन दबाओ। नाउ वी आर स्टार्टिंग विद नंबर सीरीज। तो नंबर सीरीज में बहुत सारे लॉजिक आते हैं दोस्तों। सबसे कॉमन लॉजिक है लुक एट द डिफरेंस। द फर्स्ट वे ऑफ क्रैकिंग द सीरीज इज लुक एट द डिफरेंस। द सेकंड वन इज डिफरेंस ऑफ डिफरेंस, डिफरेंस ऑफ डिफरेंस। देन द थर्ड वन इज स्क्वेयर्स और क्यूब्स, स्क्वेयर्स और क्यूब्स। द फोर्थ वन इज इन टू समथिंग प्लस और माइनस समथिंग, मतलब सपोज इन टू टू प्लस वन, इन टू टू प्लस वन, ऐसा कुछ होता होगा, या फिर ऐसा भी हो सकता है इन टू वन प्लस वन, इन टू टू प्लस टू, एंड सेंस हो। तो काफी सारे अलग अलग पैटर्न आते हैं, उसमें से ये चार बहुत ही कॉमन पैटर्न है। आप ऐसा समझ लो आपके 80% क्वेश्चन तो इससे ही सॉल्व हो जाते हैं, 80%। फिर देने के लिए आपको परफेक्ट स्क्वायर नंबर का दे सकते हैं, वो भी मैंने बता दिया। फिर एक फिबोनाकी सीक्वेंस है, वो भी काफी पॉपुलर है। फिबोनाकी सीक्वेंस सबको पता है ना? एवरीवन, आर यू अवेयर अबाउट फिबोनाकी सीक्वेंस? कैन यू प्लीज एंटर दैट इन द चैट बॉक्स, द फिबोनाकी सीक्वेंस? कम ऑन, जल्दी से चैट बॉक्स में एंटर करो, क्या होता है। एटलीस्ट 5 नंबर एंटर करो फिबोनाकी सीक्वेंस के, पहले 5 नंबर। जिसको पता है प्लीज एंटर द फर्स्ट 5 नंबर्स ऑफ फिबोनाकी सीक्वेंस। गाइस कम ऑन, अरे हाँ तो बताओ ना, यस फातिमा बताओ, जिसने यस कहा है सुमित बताओ, 5 नंबर एंटर करो।
हाँ ओके आयुषी करेक्ट गाइज, हम जीरो नहीं लेते हैं, चलता है मतलब फिबोनाकी में जीरो को इग्नोर करते हो। सो फिबोनाकी आप वन से भी शुरू कर सकते हो, 1, 1, 2, 3, 5, 8, 13 एंड सो एंड सो फोर्थ। अच्छा इसमें क्या होता है, दिस नंबर इज सम ऑफ प्रीवियस टू, सम ऑफ प्रीवियस टू नंबर्स, दैट्स कॉल्ड फिबोनाकी सीक्वेंस। जैसे ये नंबर भी क्या है, 1 प्लस 2, ये नंबर क्या है, 2 प्लस 3, तो पहले दो नंबर का समेशन करेंगे तो नेक्स्ट नंबर मिलेगा, दिस इज कॉल्ड फिबोनाची सीक्वेंस। आर यू ऑल क्लियर एवरीवन, शो मी अ थम्स अप, कम ऑन। अभी समझ में आ गया ना, मोस्टली हम उसको वन से, वन वन से शुरू करते हैं, तो पहले हमने वन वन लिया, फिर टू, फिर थ्री, फाइव, ऐसे है ना। चलो फाइन, सो व्हाट विल बी द आंसर फॉर दिस, कम ऑन गाइस, इसमें नेक्स्ट टर्म क्या आएगा, यू नीड टू फाइंड आउट नेक्स्ट टर्म। बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन है ये, तो मैं ऐसे ही जस्ट मजाक मजाक में पूछ रहा हूँ, इसको सीरियसली मत लेना है ना। तो जल्दी से आप लोग भी मजाक मजाक में आंसर बता दो मुझे, क्या आएगा इसमें आंसर। हाँ 25, वेरी सिंपल 25, कोई डाउट होना ही नहीं चाहिए। 22, 23, 24, 25 ऑल्टरनेट नंबर को देखो, आप ऐसे भी देख सकते हो ना ऑल्टरनेट नंबर, या फिर आप ऐसे भी कह सकते हो कि दिस माइनस वन प्लस टू, माइनस वन प्लस टू, आप ऐसे भी देख सकते हो। आर गेटिंग दिस पॉइंट, चलो ग्रेट, ये बहुत ही आसान सा था। प्लीज टेल मी द आंसर फॉर दिस एवरी वन, ऑसम, इसका क्या आंसर आएगा। नो सुमित, 563 नहीं आएगा। ओके क्या पैटर्न बन रहा है गाइस, जल्दी से देखो क्या सुमित ने सही आंसर बताया है या कोई करेक्शन की जरूरत है। आयुषी सेइंग 721, योगिता इज सेइंग 523। गाइस सब लोग आज मेरा 8 बजे का सेशन अटेंड करेंगे, 8 PM। यू नो हम क्या करने वाले हैं, सो रेशियो, प्रोपोर्शन एंड पार्टनरशिप के कॉन्सेप्ट हमने डिस्कस किए थे, उसके हम क्वेश्चन प्रैक्टिस करने वाले हैं, वी आर गोइंग टू प्रैक्टिस क्वेश्चंस। ठीक है, कहां पे, ऑन अनअकैडमी लर्निंग ऐप पे, ऐप पे मेरा सेशन है, कितने बजे, 8 बजे, याद रहेगा ना सबको, मैंने लिंक भी ग्रुप पे शेयर किया है। अच्छा जो लोग भी मेरे सेशन में नए हैं, सबसे पहले तो ये ग्रुप ज्वाइन कर लो, टेलीग्राम ग्रुप, एवरीवन प्लीज ज्वाइन दिस ग्रुप, राइट, इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, करेक्ट। सो व्हाट इज द लॉजिक, सो दिस इज द लॉजिक, इनटू डू प्लस वन, इनटू डू माइनस वन, इनटू डू प्लस वन, इनटू डू माइनस वन, तो अभी आगे क्या होगा, इनटू टू प्लस वन होगा, दिस विल बी 523, एब्सोल्युटली करेक्ट। चलो यस, वन वन मोर इजी क्वेश्चन, जल्दी से 20 seconds, एवरीवन 20 seconds, टाइम स्टार्ट्स नाउ। यस गाइज, इंटू फाइव प्लस वन, लेट मी शो यू द पैटर्न, इंटू फाइव प्लस वन, दैट्स द पैटर्न, सो 156 इंटू फाइव प्लस वन। यू नो जितना हो सके उतना जल्दी आपको ये डिकोड करना पड़ेगा, राइट, तभी आपका स्कोर ऊपर जाएगा। और ऐसे क्वेश्चंस गाइज, आर एस अग्रवाल करके एक बुक है, ठीक है, उसका वर्बल वर्बल एंड नॉन वर्बल रीजनिंग, उसमें इसके बहुत सारे क्वेश्चन दिए। तो आर एस अग्रवाल वर्बल एंड नॉन वर्बल रीजनिंग, मैंने ग्रुप पे शायद पिन भी किया हुआ है,
अपने ग्रुप पे, टेलीग्राम ग्रुप पे भी मैंने रखा हुआ है। तो अगर जब आप ऐसे एग्जाम टारगेट करो जिसमें आपको पता है कि 5 सीरीज के क्वेश्चन आएंगे, 5 कोडिंग डिकोडिंग के आएंगे, तो दोस्तों जरूर से ऐसे कम से कम 50-70 क्वेश्चन प्रैक्टिस कर लेना, एटलीस्ट आपको इतने क्वेश्चन प्रैक्टिस करने पड़ेंगे, ठीक है। मैं तो अभी आपको सिर्फ तरीके बता रहा हूं। ओके चलो लेट्स लुक एट फ्यू मोर क्वेश्चन। नाउ दिस क्वेश्चन इज अ टफ क्वेश्चन। सिर्फ 1% स्टूडेंट ने ये क्वेश्चन का आंसर सही दिया है, जस्ट 1%। या सुमित्रा, सो इफ यू आर प्रिपेयरिंग फॉर एनडीए, ओके, एंड इफ यू जस्ट चेक द एनडीए पेपर पैटर्न, इट हैज सम मैथमेटिक्स क्वेश्चन, लॉजिकल रीजनिंग क्वेश्चन एंड ऑल, सो यू कैन अटेंड माय इवनिंग सेशंस, दैट वुड बी हेल्पफुल इफ इट हैज दोस काइंड ऑफ क्वेश्चन। आई एम नॉट श्योर बिकॉज देर आर सो मेनी कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स, तो आप चेक कर लेना। अच्छा सुमित्रा ने मैसेज प्रिंट ही करके रखा है, सर है तो सर वाला मैसेज, मैम है तो मैम वाला पैसे। अच्छी स्ट्रैटेजी है वैसे, ठीक है। तो SSB वगैरह में भी ये एप्टीट्यूड के क्वेश्चंस आते हैं, देयर इज एन एप्टीट्यूड पेपर, ठीक है। तो डेफिनेटली अगर आपको मेरा मेथड समझ में आता है, मेरा तरीका समझ में आता है, अब मेरे सेशन अटेंड करो, फायदा तो होगा ही। जहां पे भी एप्टीट्यूड आता है गाइस, लॉजिकल रीजनिंग, क्वांटिटेटिव एबिलिटी, वर्बल एबिलिटी एंड ऑल, तो उसमें से लॉजिकल रीजनिंग, क्वांटिटेटिव एबिलिटी एंड डेटा इंटरप्रिटेशन तो मैं करा दूंगा आपको, ठीक है। फाइन, चलो गाइस इसका आंसर क्या आएगा। आदित्य इज सेइंग 315। हाँ कम ऑन एवरीवन, प्लीज एंटर योर आंसर्स इन द चैट बॉक्स, डिफरेंट डिफरेंट आंसर्स आएंगे। अच्छा सुमित इज ऑल्सो सेइंग 315। हाँ ओके कम ऑन गाइस। ओ आई मस्ट से दैट आई एम हैविंग एन इंटेलिजेंट क्लास बिकॉज 315 इज द करेक्ट आंसर गाइज। ऑन एन एवरेज एज आई हैव सेड 1% स्टूडेंट हैव गिवन दिस क्वेश्चन आंसर करेक्टली, बट आपने उसको बीट कर दिया। यस एब्सोल्युटली माई सेशंस विल बी हेल्पफुल। जहां पे भी एप्टीट्यूड आता है, मैथ्स रीजनिंग वगैरह, मेरे सेशंस आपको हेल्प करेंगे। बट गाइज कमिंग बैक टू दिस वन, यू हैव तो गिवन 100% करेक्ट आंसर, जितने लोगों ने सही आंसर दिया है। So this is good. The answer is 315. So let's understand the pattern. Everyone, let's understand the pattern. It is not an easy question. So yahan pe kya kiya hai? Suno dhyan se. Correct. Yes, Siddharth. That's correct. 4, 4, 6, 12, 30, 90. Aise kuch diya hua hai. To aap kya karoge? Sabse pehle 1 se multiply karo. To 4, 1 za 4. Fir aap 1.5 se multiply karo. To 6 aayega. फिर आप 2 से मल्टीप्लाई करो 12 आएगा, फिर आप 2.5 से मल्टीप्लाई करो तो 30 आएगा, 12 × 2.5 = 30। फिर आप 3 से मल्टीप्लाई करोगे, ठीक है ना, तो 90 आया। तो अभी किससे मल्टीप्लाई करेंगे, × 3.5, सो 90 × 3.5 = 315। हाँ मुझे ये समझ भी नहीं आता है कुछ लोग एक एक मैसेज दो दो तीन तीन बार क्यों डालते हैं, ठीक है। कमलेश सॉरी कमलक्ष कमलक्ष ओके मतलब नॉर्मली लोग ज्यादातर कमलेश ही पढ़ेंगे राइट। कल हिमांशु सर ने भी वही पढ़ा था, कमलेश पढ़ा था, इफ आई एम नॉट रॉन्ग। कमलक्ष इज दैट करेक्ट, है ना। यस नाइस नेम कमलक्ष। ओके सो कैट का सिलेबस ऐसा चेंज नहीं होता है, कैट का पेपर पैटर्न चेंज होता है ना। यस मिस्टर राजपूत, कैट का पेपर पैटर्न चेंज होता है थोड़ा बहुत, तो कभी ज्योमेट्री पे ज्यादा वेटेज चला जाता है, कभी एरिथमेटिक पे चला जाता है एंड साइंस ऑफ फोर्थ राइट। ओके चलो फाइन, so guys let's go to the next one. So before we go ahead, it's my duty to tell you about iconic subscription. So what is iconic subscription? It's not a separate batch, it's a type of subscription where you get the mentorship from
the top B school alumni or the students. So if you are targeting CAT 2021 or CAT 2022, and of course when you go for subscription using my code CHAR10, आपको मेरा guidance तो मिलता है, but you are also given one mentor who is from top B school, who has recently completed and all. And that mentor will help you in analyzing your mock test, will help you prepare your study plan also, will you know, always be there to prepare you for GDPI and all. So definitely there are so many benefits. You can go for plus sub iconic subscription. थोड़ा सा ज़्यादा costly है, but if spending money is not a challenge for you guys, this is something that you should look at. मतलब आप coaching institute में जितना पैसा डालते हो उतना ही यहाँ पे लगेगा, ऐसा समझ लो, उससे भी कम, right? So please check this thing. मोहित, अभी मैं तुम्हें सीमेट का बता दूंगा सिलेबस, तो कोई और मुझे किसका सिलेबस पूछेगा, तो हमारा सेशन तो सिलेबस में ही चला जाएगा. तो आप एक काम करो, ग्रुप पे आ जाओ, ग्रुप पे पोस्ट करो, दिस इज द टेलीग्राम ग्रुप. आपको हरेक का, आपको उधर मैं लिंक दे दूंगा, हरेक का सिलेबस अवेलेबल है, एंड आई विल गिव यू द लिंक, ठीक है? सो गाइज, दिस इज, चलो बताओ इसका नेक्स्ट टर्म क्या आएगा, फिर इसके बाद मैं थोड़े से चैलेंजिंग क्वेश्चन देता हूँ. एवरीवन, please tell me the answer for this quickly. अच्छा, कल एक बहुत ही इंटरेस्टिंग सेशन होने वाला है गाइस. टुमारो एवरीवन, टुमारो एट 6 PM यू शुड बी हियर, ठीक है? 6 PM to 7 PM कल एक अमेजिंग सेशन में कराने वाला हूं, लॉजिकल रीजनिंग का ही, वन ऑफ द बेस्ट सेशन. यू विल बी गिवन मिसलेनियस पजल्स, बहुत सारे आपको पजल्स दिए जाएंगे, और वो ऐसे जो स्नैप में आ चुके हो, सीमेट में आ चुके हो, ऐसे पजल्स आपको दिए जाएंगे. सो एवरीवन, जस्ट शो मी अ थम्स अप, विल यू ऑल बी देयर टुमारो एट 6 PM? कंफर्म करो. चलो, और कल वापस आप अपने फ्रेंड्स को लेके आओगे, जैसा मैं कहता हूं लास्ट टाइम तो सब लोगों ने मुझे धोखा दे दिया था, कोई अपने एक दोस्त को लेके नहीं आया था, बट कल मुझे चाहिए कि आप सब लोग अपने दो फ्रेंड्स को लेके आओगे, प्रॉमिस करो. हाँ, पहले नहीं, पहले ये प्रॉमिस करो, फिर मैं आंसर बताता हूं. कल मुझे सब लोग प्रेजेंट चाहिए, एंड टुमारो यू विल आस्क ऑल योर फ्रेंड्स टू बी हियर एट 6 PM. उनको बोलना कि यार, मतलब अगर तेरे को अपना टेस्ट करना है ना दिमाग, तो आ जा, ठीक है? हाँ, एवरीवन, आप कोई भी एग्जाम का प्रिपरेशन कर रहे हो, आप कैट का कर रहे हो, सीमैट का कर रहे हो, MBA एंट्रेंस का कर रहे हो, NDA का कर रहे हो, SSB का कर रहे हो, एप्टीट्यूड कर रहे हो, आप कुछ भी नहीं कर रहे हो तो भी आ जाना, क्योंकि वैसे भी वेल वेट है थे, तो यहां पे आ जाना, राइट? बट होने चाहिए यहां पे. अभी क्लियर हो? हाँ, आपको वैसे करना है तो करो, बट यहां पे होने चाहिए. अमित, आई टीच वट एवर आई थिंक मुझे आता है, जैसे मुझे मैं इंग्लिश नहीं पढ़ाता, ठीक है? राइट, उसके अलावा सब कुछ पढ़ाता हूं. सो वर्बल एबिलिटी को छोड़ दो, उसके अलावा सब कुछ पढ़ाता हूं मैं, ठीक है? राइट, ओके, ठीक है. हाँ मोहित, तुम अगर अपने 20 MBA दोस्तों को MBA के लिए कन्विंस करो, मुझे ये ग्रुप पे बताओ. मोहित, यू नो मोहित, व्हाट यू कैन डू इज यू कैन पिंग मी ओवर हियर RONAK_live, ठीक है? तो यहां पे पिंग करना मोहित, ठीक है? मोहित शर्मा, राइट. चलो, ओके एवरीवन, सो इसका आंसर तो बहुत ही आसान था, 805, ठीक है? चलो, अभी मैं आपको ऐसे क्वेश्चन दूंगा जिसमें आपको थोड़ा सा सोचना पड़ेगा. गाइज, फाइंड द रॉन्ग टर्म. देखो, आप जब एग्जाम्स लिखते हो, वंस अगेन, कैट में तो ये आते नहीं है, लेकिन सीमैट, स्नैप, जो भी एग्जाम आप लिखते हो, बैंक PO, NDA, सब में ये क्वेश्चंस आते हैं, ठीक है? ये रॉन्ग टर्म वाले जो क्वेश्चन होते हैं ना, वो थोड़े ज्यादा डिफिकल्ट होते हैं, दे आर मोर टाइम कंज्यूमिंग, ठीक है? या दे आर मोर टाइम कंज्यूमिंग. याद रखना, इसमें टाइम वेस्ट ना हो जाए. मुझे इसका आंसर बताओ, विच इज द रॉन्ग टर्म? Which is the wrong term? Come on guys. क्योंकि इसमें आपको पता ही नहीं है कि पैटर्न क्या बनेगा, कोई भी गलत हो सकता है, मतलब 9 भी गलत हो सकता है. अच्छा, एक और चीज बता दे दो, ऐसे क्वेश्चन में जो फर्स्ट टर्म है ना, मोस्टली फर्स्ट टर्म रॉन्ग नहीं होता है,
मोस्टली फर्स्ट टर्म सही होता है, राइट? ऑफकोर्स एग्जाम में तो आपको आंसर ऑप्शन भी दिए होंगे, पर यहां पे तो वो दिया ही नहीं है। हाँ अच्छा, सब लोगों ने सही आंसर दे दिया, इट्स 68। अच्छा दोस्तों ये भी बता दो, तो 68 अगर गलत है तो 68 की जगह पे क्या आना चाहिए था, वॉट शुड हैव बीन इन प्लेस ऑफ 68, वो भी बता दो। कम ऑन, वॉट शुड हैव बीन इन प्लेस ऑफ 68? कम ऑन कम ऑन कम ऑन गाइस, हाँ नहीं नहीं मैं बताऊंगा, मैं तो आंसर बताऊंगा लेकिन आप लोग, हाँ यस 66 इज करेक्ट। सो 68 की जगह पे 66 आना चाहिए, कैसे? तो हियर इज अ लॉजिक एवरीवन, फिबोनाची टाइप पैटर्न बन रहा है, पहले दो नंबर का समेशन नेक्स्ट नंबर आएगा, तो 7 प्लस 9 इज 16, सेम वे 9 प्लस 16 करोगे तो 25 आएगा, देन 25 प्लस 16 करेंगे तो 41, अब 41 प्लस 25 करेंगे दोस्तों, अगर मैं 41 प्लस 25 करता हूं तो 66 आता है, ठीक है ना? तो 68 की जगह पे 66 आना चाहिए। सेम वे देखो, अभी मैं 41 प्लस 66 करूंगा तो वापस 107 आ जाएगा। सो व्हेन आई रिप्लेस द रॉन्ग टर्म विद द राइट टर्म, माय सीरीज विल कंटिन्यू। आर यू गेटिंग दिस पॉइंट? व्हेन आई रिप्लेस माय रॉन्ग टर्म विद राइट टर्म, द सीरीज विल कंटिन्यू। एवरीवन इज इट क्लियर? यस, चलो ओके ऑसम। ये बताओ गाइज, अभी मैं आपको बताता हूं, ये क्वेश्चन सिर्फ वापस 1% ने सही आंसर दिया है। This is the toughest question. Tough नहीं, toughest. क्या आप ये question को crack कर सकते हो? मोहित शर्मा, can you do it? Yes. सुमित टुकरान, निशा चौहान, सिद्धार्थ महाजन, संजय सिंह, अंशु, अदिति, प्रांजलि, come on. आदित्य, yes. रघु, hi. Come on guys, जुड़ जाओ, let's have fun together. अंश, अनीश, मंगेश, अमित, great, अनवित, ललित, ईशा, ईशा आपने काफी टाइम से कोई आंसर नहीं दिया है शायद, फातिमा बहुत पीछे चला गया आपका नाम, आयुषी, जितिन, जितिन आज बहुत साइलेंट हो यार, क्या हो गया? भावना, come on, तुषार, यस, कमलक्ष, सुमित्रा, हाँ अभी मजा आएगा, अभी तो मतलब बहुत वियर्ड आंसर आने वाले हैं इतना। चलो मैं आंसर नहीं बताऊंगा इसका गाइज, आई एम नॉट गोइंग टू गिव यू द आंसर फॉर एटलीस्ट 1 मिनट, 1 मिनट तक मैं आंसर नहीं बताने वाला हूं। अच्छा तुषार तागी, यू आर आस्किंग फॉर अबू, ओ अबू आई मिस टू सी योर नेम अबू, या हाय, नहीं अबू आंसर तो 20 नहीं है, बट यस गुड टू सी यू माय डियर ऑलवेज, और किसी का जो नाम रह गया हो, गणेश इज सेइंग 20, गाइस 20 इज नॉट द करेक्ट आंसर, द रॉन्ग टर्म इज नॉट 20 फॉर श्योर, 20 इज द राइट टर्म। हाई सुरेश, हाई सुरेश, यस गणेश 3 नहीं है माय डियर, 3 इज ऑल्सो नॉट द आंसर। सो यहां पे सिद्धार्थ सेइंग डिफरेंस का डिफरेंस देखेंगे तो 2:n का पैटर्न आ रहा है, डिफरेंस का डिफरेंस देखेंगे तो 2:n का पैटर्न आ रहा है, ऐसा सिद्धार्थ कह रहा है। नीतू इज सेइंग 39, ओके, तनिषा इज सेइंग 20, नो मैंने पहले ही कह दिया 20 तो सही आंसर नहीं है दोस्तों। चलो सो सिद्धार्थ ने एक पैटर्न दिया है, व्हाट अबाउट अदर्स गाइस? मैं एक चीज बताता हूं, दिस इज एन अमेजिंग क्वेश्चन, इसमें देयर आर टू वेज टू गेट द सेम आंसर, दोनों तरीके से आंसर तो सेम ही आएगा, एंड द आंसर इज 39 एवरीवन, द आंसर इज 39। कैट में नहीं आते अबू, तो इसलिए आप अगर स्टार्टिंग से ये सेशन अटेंड करते तो मैंने पहले ही वो डिस्क्लेमर रख दिया था कि कैट में ये क्वेश्चन नहीं आते हैं,
बट हम जब कैट की प्रिपरेशन करते हैं तो क्या हम स्नैप सीईटी सीमेट एग्जाम की नहीं करते हैं? बिल्कुल करनी चाहिए, क्यों हम उसको इग्नोर करें? हमें कम से कम 4 से 5 एग्जाम लिखने हैं, तो हमें सबकी प्रिपरेशन करनी है। गाइस आंसर इज 30। नाउ लेट मी शो यू द पैटर्न। यू नो दो मजेदार पैटर्न मैं आपको बताता हूं, आपको जो पसंद आए आप ले लेना, ठीक है? आपके लिए दो डिशेस यहां पे देखो, डबल करके पहले नंबर में 1 ऐड किया, मैं यहां पे बनाता हूं पैटर्न 1 × 2 + 1 इज 3, 3 × 2 + 0 इज 6, देन × 2 − 1 करोगे तो 11 आएगा, × 2 − 2 करो 11 × 2 − 2 = 22 आएगा, तो यहां पे × 2 − 3 करना होगा। क्या ये समझ में आया? गाइस पैटर्न क्या बना, डबल करके हमने पहले 1 ऐड किया, फिर 0 ऐड किया, फिर −1 किया, फिर −2 किया, पैटर्न तो बन रहा है, ठीक है? बट ऐसा पैटर्न बन रहा है कि जल्दी समझ में ना आए, राइट गाइस? सो बट स्टिल मेनी ऑफ यू कुड क्रैक इट। अच्छा, अगर आपको ये मजेदार नहीं लगा तो मैं आपको एक और पैटर्न बताता हूँ इसका, ठीक है? एक और पैटर्न बताता हूँ, देखो दोस्तों 1, 3, 6, 11, 20, 39 and so on and so forth Guys, this is nothing but 2 raised to 0 + 0 Everyone, 2 raised to 0 + 0 is 1 2 raised to 1 + 1 is 3 2 raised to 2 + 2 is 6 2 raised to 3 + 3 = 11 2 raised to 4 + 4 = 20 ठीक है ना? तो 2 raised to 5 + 5 करोगे, वापस यहां पे क्या आना चाहिए, 37 ही आना चाहिए। देखो यहां पे भी 37 आया था, यहां भी 37 आया था। तो ऐसा हो सकता है, अगर आपका मैथमेटिकल लॉजिक सही है, मोस्ट प्रॉब्ली आपको वो आंसर मिलेगा, भले ही दो अलग अलग पैटर्न से मिल रहा है। क्या समझ में आया दोस्तों? इससे टफ क्वेश्चन नहीं आएगा। मंगेश इज दैट क्लियर एंड एवरीवन एल्स? तो जल्दी से सब लोग पहले तो लाइक बटन दबाओ दोस्तों, ये क्वेश्चन के लिए तो डबल लाइक दबाना बनता है, बट देखो लाइक दूसरी बार दबाओगे तो वो चला जाता है, तो वो मत करना, ठीक है? कम ऑन एवरीवन, एटलीस्ट 50 likes आज के लिए। नहीं यार अभी बहुत स्लो, धीरे धीरे स्कोर कार्ड बढ़ रहा है। कम ऑन गाइज, ऋषभ पंत की तरह हिट करो यार, राहुल द्रविड़ की तरह क्यों कर रहे हो? ऋषभ पंत चाहिए अपने को। हाँ प्लीज डू इट गाइज। नहीं नहीं अभी भी 10 रन बाकी है। कम ऑन गाइज, 4 minutes 10 runs 4 minutes 10 likes बिल्कुल इंडिया जैसी हालत ना हो जाए फिर लास्ट में। इंडिया तो जल्दी जीत गई थी यार, ठीक है ना? सेकंड मेथड वाज बेस्ट ऑफकोर्स। तो गाइज अब जितना सोचोगे ना उतना आपको अलग अलग मेथड मिल सकता है। ग्रेट गाइज, वी आर लेफ्ट विद 4 minutes and 4 likes 4 minutes 4 runs हाँ चलो, तो मैं तब तक एक और क्वेश्चन दिखा देता हूं आपको। यप, कम ऑन टेल मी क्विकली। कुछ लोगों ने देख लिया। यस एवरीवन, सो टेल मी विच इज द रॉन्ग टर्म इन दिस वन, एंड दिस इज एन इजी क्वेश्चन। हाँ तुषार, आपको कैट के लिए बुक्स बताने थे, तो निशित सिन्हा एक बुक है, फिर सर्वेश कुमार एक बुक है, और मुझे ऐसा लग रहा है कि अगर तुम सिर्फ अरुण शर्मा भी सॉल्व कर लोगे मेरे दोस्त, तो भी तुम 99 प्लस ले आओगे, ठीक है? तो क्यों इतने सारे बुक्स मतलब इकट्ठे करने हैं? कोई अपनी पुश्तों को दिखाना है कि देखो मैंने कैट पढ़ा था इतने बुक्स लेके? मत करो ऐसा, एक बुक सफिशियंट है मेरे दोस्त, और मेरे सेशंस। या तुषार, हाँ गाइस काफी लोग है ना बहुत सारे बुक्स की बात करते हैं, मुझे ऐसा लग रहा है कि मैं आपको सफिशिएंट कराता हूं। अगर आप प्लस में हो डेफिनेटली आपका 100% तो वहां पे ही हो रहा है, प्लस अगर आपने थोड़े से और क्वेश्चन प्रैक्टिस कर लिए। आर एस अग्रवाल इज अ बेसिक लेवल बुक, ठीक है ना? सीमैट स्नैप ये सबके लिए आर एस अग्रवाल दोस्त बहुत हो गया। आर एस अग्रवाल के जितने भी सीरीज है, लॉजिकल रीजनिंग, फिर क्वांटिटेटिव एबिलिटी एंड ऑल। या हाँ गाइज, इसका आंसर देखो, सबसे पहले सिद्धार्थ ने आंसर बताया था 48 इज द रॉन्ग टर्म,
क्या होना चाहिए 48 की जगह पे 50 होना चाहिए, क्यों? लेट्स अंडरस्टैंड. सो दिस इज नथिंग बट 1 स्क्वायर प्लस 1, 3 इज 2 स्क्वायर माइनस 1, फिर 3 स्क्वायर प्लस 1, 4 स्क्वायर माइनस 1. कैन यू सी दैट? तो सेम वे यहां पे क्या आना चाहिए था, 7 स्क्वायर प्लस 1 आना चाहिए था. अगर वही चीज हम कंटिन्यू करेंगे तो 7 स्क्वायर प्लस 1 आएगा. ओके गाइस, अच्छा मैं फिर से एक बार आपको याद दिला देता हूं, कल शाम को 6 बजे आई वॉन्ट ऑल ऑफ यू टू बी देयर टू हैव द बेस्ट सेशन दैट यू एवर हैड. ठीक है, द बेस्ट सेशन गाइस. तो ऐसे में आपको और मिसलेनियस पजल्स दूंगा, ठीक है ना? तो प्लीज बी देयर. ठीक है सब लोग. हाँ, एक और क्वेश्चन ले लेते हैं गाइस बिफोर वी वाइंड अप दिस सेशन. ये हम बाद में करेंगे. चलो, दिस इज द लास्ट क्वेश्चन. भावना, तुम मुझे फिजियोथेरेपी का कॉलेज क्यों पूछ रही हो? हाँ, मतलब अगर तुम पुणे में हो और मुझे फिजियोथेरेपी का अस्पताल पूछोगी तो मैं बता दूंगा, क्योंकि कुछ दिनों पहले ही मेरी हड्डी टूटी थी तो मैं गया था एक अस्पताल में, अच्छी एक्सरसाइज कराई थी. बट उसका कॉलेज, कम ऑन, दूर दूर मेरा मेडिकल साइंस से कोई लेना देना नहीं है. बट यस, देर आर सो मेनी चैनल्स ऑफ अनअकैडमी, जैसे नीट है और वो सारे, दे आर डेडिकेटेड फॉर मेडिकल साइंस एंड एंट्रेंस एग्जाम एंड ऑल, एंड दे हैव एक्सपर्ट्स ऑन दैट. सो प्लीज सर्च फॉर नीट चैनल ऑफ अनअकैडमी NEET. तो उधर आपको जो एक्सपर्ट्स मिलेंगे, दे विल टेल यू कि विच आर द बेस्ट कॉलेज. ओके, सो मोस्ट ऑफ यू आर सेइंग ओ. What is the pattern, guys? What is the pattern? Yeah. N. Yogita is saying N. Come on, guys. We need 3 more likes. Abhi tak hamari half century hui nahi yaar. So, pattern is something like this. Z, Y, X, V, S. Theek hai? तो ऐसा कुछ है. Z is 26, Y is 25, X is 24, V is 22, S is 19. तो गाइज यहां पे डिफरेंस कितना है, 1 का 2, 3, तो कहने से आगे 5 होना चाहिए. तो फिबोनाची बन गया. फिबोनाची का स्पेलिंग थोड़ा अलग है, ठीक है, ध्यान रखना. सो ये तो फिबोनाची बन गया दोस्तों, है ना? तो क्या आना चाहिए, अगर इसमें से मैं 5 सब्ट्रैक्ट करूंगा तो कितना आ जाएगा, 14 आ जाएगा. 14 पे कौन सा लेटर आता है, N. सो सिर्फ योगिता ने सही आंसर दिया था गाइस, योगिता वॉज करेक्ट. एवरीवन, युवराज जी सेइंग सर, 12th क्लास का स्टूडेंट को क्या करना चाहिए जिसमें अभी तक क्लैट का कुछ नहीं पढ़ा है? युवराज, सो क्लैट, मतलब थोड़ा सा मुझे आइडिया है क्लैट का. देर इज अ सेपरेट चैनल फॉर ऑफ क्लैट ऑन यूट्यूब, ठीक है? तो मतलब आप उसको डेफिनेटली वॉच, यू कैन वॉच दैट चैनल, ठीक है? सो और अपने बोर्ड पे भी फोकस करो, क्योंकि 12th में अच्छे परसेंट होने जरूरी है. यहाँ पे जितने भी स्टूडेंट्स बैठे हैं उनसे पूछो, युवराज ये जितने भी स्टूडेंट्स हैं उनसे पूछो, अर्पण चौधरी से लेके सिद्धार्थ महाजन तक, कि 12th में अच्छे परसेंट लाना दोस्तों कितना जरूरी है. कैन वी प्लीज गाइड दिस 12th स्टूडेंट्स, है ना? खास करके जिनके बिलो 80 है, जिनके IIM के दरवाजे क्लोज हो चुके हैं. तो बताओ युवराज को कि 12th और 10th के परसेंटेज कितने इंपॉर्टेंट है ना? राइट. सो युवराज, अच्छे से 12th में पढ़ाई करो, और साथ साथ में भी आप क्लैट का प्रिपरेशन शुरू कर सकते हो. मैं आपको एक चीज और बता देता हूँ, दिस सेशंस युवराज आर ऑल्सो हेल्पफुल फॉर क्लैट. क्लैट में भी आपका जो पेपर है, क्लैट का पेपर थोड़ा सा चेंज हो गया है अभी, यू नो कॉम्प्रिहेंशन बेस्ड हो गया है या, बट डेफिनेटली उसमें भी मैथ्स, रीजनिंग, लीगल एप्टीट्यूड, GK एंड वर्बल एबिलिटी आता है. राइट, ओके. सो गाइज, आज का हम यहाँ पे समाप्त करते हैं, ठीक है? समय समाप्ति की घोषणा करते हुए मैं जा रहा हूँ, बट कल फिर से एक बार मैं याद दिला देता हूँ, कल 6 बजे पक्का आना सब लोग. देर इज समथिंग स्पेशल, आई वॉन्ट ऑल ऑफ इट बी देर. मजा आएगा, हम ऐसे ही पढ़ेंगे और कुछ नया टॉपिक करेंगे.
And guys, please come and join me for Plus if you want to enjoy the same way till December with me. And if you want to get guidance, guys, it's not about just learning. Of course, you get extra practice over there and more personal attention in the Plus batches, but it's about getting guidance from me. So come and join me. And there are many other batches which are starting, guys. So you can join any of them and we'll have more questions tomorrow. So ye main sab kal karunga. Mera bhi Plus batch hai. You can also go for Iconic subscription. काफी सारी चीजें हैं आप लोगों के पास. सो प्रेस द प्लस बटन एंड एक्सेलरेट योर प्रिपरेशन गाइस. प्लान्स आपको पता है, गो फॉर 24 मंथ्स प्लान सो दैट यू कैन गेट कंटिन्यूड सपोर्ट टिल नेक्स्ट ईयर, राइट. एंड दिस आर द यूआरएल जो मैंने डिस्क्रिप्शन में भी डाले हुए, तो वहां पे भी आपको मिल जाएंगे मेरे लेक्चर के नोट्स और मेरे प्रीवियस सेशंस टॉपिक वाइज अरेंज किए हुए, तो प्लीज चेक देम एज वेल. शाम को 8 बजे तो परंपरा के हिसाब से आपको कहाँ पे आना होगा, अनअकैडमी लर्निंग ऐप पे. इट्स अ फ्री स्पेशल क्लास. आज मैं रेशियो प्रोपोर्शन की प्रैक्टिस कराने वाला हूँ, तो 1 घंटे बाद मिलते हैं दोस्तों. तब तक के लिए अडियोस, बाय बाय.